हाय दोस्त, ये एचयू है और ये इसकी लिक्विड लाइन है। यहाँ पर इसकी ड्रेन लाइन है, फिल्टर इसके साइड पर रहते हैं। ये कूलिंग कॉयल है और इसके फिल्टर ये मैंने निकाल दिए हैं। ये कूलिंग कॉयल है, इसके फिल्टर कुछ इस तरीके निकलते हैं। लॉक सीधा करके हम इसके फिल्टर आसानी से निकाल सकते हैं। ये लॉक ढीला किया, ये किया, इसका भी सीधा कर दिया, ये आसानी से इसके फिल्टर निकल गए। इसकी हम सर्विस करने वाले हैं। इसका ड्रेन का पानी इधर आता है। धन्यवाद।